हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू द अनदर ब्लॉग। तो कैसे हैं आप सब? आप आशा करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे। फिर से वेलकम है मेरा मिनी ब्लॉग। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन दबा दें, और फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर ले। तो देख सकते हैं आज हमारे सारे चिक्स का 7वां दिन है, और हमारे जितने भी चिक्स हैं वो सब बढ़िया हैं। और मॉर्निंग का टाइम है और मैंने सब अभी खाना और पानी दिया है, तो डब्बे में भी खा दिया।